If you're struggling with dry, damaged, lifeless hair, then stop using chemical shampoo. I recently switched this Aman Herbal Amra Dita Sikakai powder. This is completely raw, real, reliable, no chemical, only pure and herbal goodness. बस इसे एक बॉल में वाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लो, अपने बालों पे, स्कैल्प पे अप्लाई कर लो और 30 मिनट्स के बाद हेयर वॉश कर लो। आंवला मेक्स योर हेयर स्ट्रॉन्ग, रीठा डीपली क्लींस एंड सिकाकाई मेक्स योर हेयर स्मूथ एंड शाइनी, प्लस डैंड्रफ भी रिड्यूस करता है। अगर तुम्हें भी नेचुरली हेल्दी हेयर चाहिए, यू हैव टू ट्राई दिस रॉ, रियल एंड रिलायबल।